अस्सलामुअलैकुम। अभी इस वक्त मैं खड़ा हुआ हूँ हमारे विलास के ऑपोजिट में, GFS विलास के, जो कि बिल्कुल बैक साइड के ऊपर आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट तैयार है। लास्ट वीडियो के अंदर आपने देखा था कि काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो स्टिल पेंडिंग थी। तो इस दफ़ा भी मेरे को तकरीबन 3 हफ्ते के बाद मैं आ रहा हूँ दोबारा से। तो यहाँ पे काफ़ी अपडेट्स कंस्ट्रक्शन की दिख रही हैं, जैसा कि आप सामने देख सकते हो।